डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन एलेक्स टैबलेट का केमिकल कंटेन है। ये मेनली ब्रेन पर इफ़ेक्ट करता है। ब्रेन में एक पार्ट होता है जिसे मेड्यूला ऑब्लिंगाटा कहते हैं। ये पार्ट बॉडी के ऑटोमेटिक फंक्शन कंट्रोल करता है, जैसे कि ब्रीदिंग, हार्ट बीट, स्वेलोइंग, कफिंग, वॉमिटिंग एक्सेट्रा। और जो ये डीएक्सएम मेड्यूला की कर्व सेंटर की सेंसिटिविटी को कम करता है। डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन एंड मॉर्फिन ये दोनों केमिकली रिलेटेड होते हैं, और मगर इन दोनों का इफ़ेक्ट काफ़ी अलग होता है। केवल इफ़ेक्ट अलग होता है, मगर ओरिजिनली जो ये डीएक्सएम है, मतलब डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन है, ओपियोइड फैमिली कंपाउंड से ही डेवलप हुआ है। ओपियोइड फैमिली यानी एनाल्जेसिक। अगर मेन एक्शन की बात करें तो ओपियोइड रिसेप्टर एक्टिवेशन में यूज़ होता है, जो कि यूज़ होता है पेन रिलीफ में। और जो डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन है वो कफ सप्रेशन में यूज़ होता है।